हाय एवरीवन, मैं मनीषा भानुशाली आप सबका स्वागत करती हूँ मनीषा's किचन में। आज मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल एंड इजी आलू टॉट्स की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो आइए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। यहाँ पर मैंने 2 आलू लिए हैं जिसको मैंने 2 विसल तक पका लिया था, फिर ग्रेट कर लिया है ग्रेटर से। अब हम इसमें 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे। ये रेसिपी आप फास्टिंग में भी खा सकते हैं। आप चाहे तो मैदे का यूज़ भी कर सकते हैं। 2 चम्मच अरारोट डालने के बाद अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सिर्फ 4 इंग्रेडिएंट्स में बन जाने वाली ये क्रंची डिश है। आने वाली मेरी नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने व्यूज़ कमेंट के थ्रू ज़रूर शेयर करें। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम मिक्सचर में से थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेकर छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे। आप चाहें वो शेप दे सकते हैं। इस तरह से हम सारे बॉल्स बना लेंगे। सारे आलू टॉट्स बन के रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे गरम तेल में तल लेते हैं। आप चाहे तो इसे बनाकर फ्रीज में भी रख सकते हैं और जब मेहमान आए तब गर्मा गर्म तल कर दे सकते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें धीरे धीरे करके सारे आलू टॉट्स डाल देंगे और अच्छा सा एक गोल्डन ब्राउन कलर आने तक तलने देंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। फास्ट, क्विक एंड इजी, प्लस उपवास में भी खा सकते हैं। 3 से 4 मिनट बाद आलू टॉट्स का अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इसे धीरे धीरे करके प्लेट में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। आप चाहें तो इसमें काली मिर्च का पाउडर, चिली फ्लेक्स, ऑर्गेनो, मिक्स हर्ब्स अपने हिसाब से कुछ भी ऐड कर सकते हैं। तो रेडी हैं हमारे आलू टॉट्स। अब हम इसे सर्व करते हैं। और भी नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। थैंक यू।